हेलो दोस्तों, आज मैं आया था फिर से गढ़चिरौली। तो ये जो मशीन था लीकेज, उसको मैंने बना दिया है। लीकेज सॉल्व हो गया है, तो ये चालू कर दिया हूँ मैंने। ये देखो, और यहाँ पूरा केला है। आपको अच्छे से दिखाऊँ तो ये केला पकने के लिए रखे हैं। तो आपको पीछे चल के दिखाता हूँ। तो ये देखो, मशीन चालू हो गया है, टेम्परेचर भी आ गया है 22 डिग्री। तो ये देखिए छोटे ही सी, और ये अपना उधर